हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कॉम्प्लिकेटेड स्पोर्ट्स चैनल में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉबर्ट हुरिकेन्स वोमेन वर्सेस मेलबर्न स्टार वोमेन्स के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा वोमेन बिग बैश लीग 2018 में। बात करेंगे दोनों ही टीमों की तरफ से जो टीम न्यूज़ आई है उसकी, और जानेंगे क्या प्लेइंग 11 हो सकती है दोनों ही टीमों की, और बनाएंगे अपनी ड्रीम 11 की एक बेस्ट टीम। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखें, और अभी तक आपने अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने भाई को सपोर्ट करें, इस चैनल को आगे ले जाने में हमारी मदद करें। तो चलिए बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की तरफ से जो टीम न्यूज आई है, और उससे पहले हम बता देते हैं यह मुकाबला जो है वेस्टर्न पार्क ओवल बर्नी में खेला जाएगा। और अगर आप और कोई भी मैच डिटेल्स यहाँ से देखना चाहें तो यहाँ पे पूरी की पूरी मैच डिटेल्स मैंने दे दी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं दोनों ही टीमों की तरफ से जो टीम न्यूज आई है, और काफ़ी बड़ी टीम न्यूज आई है दोनों ही टीमों की तरफ से। हॉबर्ट हुरिकेन टीम जो है अनाउंस किया अपना स्क्वाड, जिसमें जो बर्नी में जो मुकाबला खेला जाएगा उसके लिए। और आपको बता दें हुरिकेन्स जो है काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे, क्योंकि जो आपको बता दें स्मृति मंदना और हेदर नाइट और हेली मैथ्यूज तीनों ये मुकाबला खेलने वाली हैं। तो आप बिल्कुल ही पिक कर सकते हैं, तीनों ने स्क्वाड अपनी ज्वाइनिंग कर ली और तीनों ये मुकाबला खेल सकती है। हेली मैथ्यूज, हेदर नाइट और स्मृति मंदना ये तीनों ही खेलते हुए आपको दिख जाएंगी, तो आप बिल्कुल भी इनको ड्रॉप मत कीजिएगा। स्मृति मंदना काफ़ी अच्छी इंडियन वुमेन प्लेयर है और हेली मैथ्यूज काफ़ी अच्छी वुमेन की ऑलराउंडर है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से। तो स्मृति मंदना आपको खेलती नज़र आ जाएंगी, हेदर नाइट भी खेलती नज़र आ जाएंगी और हेली मैथ्यूज भी खेलती नज़र आ जाएंगी, तो बिल्कुल इनको टीम में पिक कर से हैं। हेली मैथ्यूज जो बाहर हो गई थी पिछले वीक और यहाँ पे आ गई हैं खेलने के लिए, तो आज आपको खेलते हुए दिख जाएंगी। और वहीं बता दें मेलबर्न स्टार की तरफ से जो है कोई चेंजेस नज़र नहीं आ रहा है। वहीं वाइस कैप्टन जो है इसके यार्न ओवरस्नेल जो लीड करेंगी टीम को, जो कि क्रिस्टियन बियाम जो है अब्सेंस में, क्रिस्टियन बियाम नहीं खेलेंगे ये मुकाबला, तो क्रिस्टियन बियाम्स को अपनी टीम में बिल्कुल पिक ना करें। तो चलिए देख लेते हैं दोनों ही टीमों की तरफ से जो संभावित प्लेइंग 11 रहने वाली है, क्या रहने वाली इस मुकाबले के लिए। बात कर लेते हैं हुरिकेन वुमेन की। तो आपको बता दें विकेट कीपिंग आपको जी रिडमैने करते नज़र आ जाएंगी। वहीं बैट्समैन जो है आपको स्टेफनी डफाड़ा, हेदर नाइट और सी हाल, ये है बैटिंग सेक्शन इनकी। और वहीं ऑलराउंडर में आपको हेली मैथ्यूज, सासा मोलिनी, मैक फिलिप्स। और वहीं बॉलिंग सेक्शन से आपको आर ओडोनेल, एलेक्स हर्टली और बी हैबर्न ये हो सकती है प्लेइंग 11 हुरिकेन हॉबर्ट हुरिकेन्स वोमेन की। और वहीं बता दें आपको मेलबर्न स्टार वोमेन की तरफ से लेजरली विकेट कीपिंग करते नज़र आ जाएंगे आपको। और बैटिंग में आपको कैटिक मैक, मगानो डुप्रीज और निकालो फाल्तलूम। और वहीं ऑलराउंडर सेक्शन में आपको इयार्नी ओसबर्ने, अनाबेल सुतरलैंड और गोर्जियो इल्विस। और बॉलिंग में आपको अलाना किंग, हॉली फ्रीलिंग और निकोला हैंकॉक। तो ये प्लेइंग 11 हो सकती है मेलबर्न स्टार की। अगर मेरे से कोई भी प्लेयर की नाम गलत प्रोनाउंस हुई हो तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। तो ये हमारी जो आप यहाँ से देख सकते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 यहाँ पे मैंने दे रखी है। तो यही प्लेइंग 11 हो सकती है दोनों ही टीमों की। तो चलिए देख लेते हैं क्या ड्रीम 11 की टीम हो सकती है हमारी इस मुकाबले के लिए। तो देख लेते हैं इस मुकाबले के लिए हमारी क्या ड्रीम 11 की टीम हो सकती है। बात करेंगे सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके पास सबसे बेस्ट ऑप्शन होंगे लेजरली। आप अगर ट्राई करते हैं तो जो रेडी मायने को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। और मेरे हिसाब से अगर आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस रहेंगी तो वो लेजरली रहेंगी। अब देख सकते हैं 89% लोगों ने इनको आज के मुकाबले में ट्राई किया है, तो काफ़ी बेस्ट चॉइस और सबसे सेफ चॉइस यही रहने वाली है। और पिछले मुकाबले की आप प्रदर्शन की बात करें तो आप यहाँ देखते हैं 82 पॉइंट स्कोर दिया था इन्हें पहले ही मुकाबले में, तो काफ़ी अच्छी पिक हो जाएंगे आपके लिए इस मुकाबले में। बात कर लेते हैं बैटिंग सेक्शन, तो यहाँ से स्मृति मंदना आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगी, इसलिए मैंने इनको टीम में पिक किया। देख लीजिए यहाँ पे काफ़ी कम लोगों ने पिक किया, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन मैं आज इनको जरूरी अपनी टीम में ले रहा हूँ क्योंकि ये आपको खेलते हुए नज़र आ जाएंगे। हेदर नाइट भी खेलते हुए नज़र आ जाएंगी, तो हेदर नाइट को भी मैंने भी अपनी टीम में पिक कर लिया है, काफ़ी कम लोगों ने पिक किया है। मैगानो डुप्रीज भी खेलते नज़र आ जाएंगी, तो इनको मैंने अपनी टीम में पिक कर लिया। और यहाँ से मैंने पिक किया है एंगिला रेक्स को। अगर आप इनके साथ नहीं जाना चाहते हैं तो आपके पास केवल 8 ही क्रेडिट बच रहे हैं, तो इनके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। और यहाँ से अगर आप चेंजेस करना चाहें, अगर आप स्मृति मंदना के साथ नहीं जाना चाहें तो आपके पास कैटी मैक एक ऑप्शन हो जाएंगी।
और स्टीफन डफाड़ा भी ऑप्शन हो जाएंगी। अगर आप हेदर नाइट के साथ नहीं जाना चाहेंगे तो यहाँ पर स्टीफन डफाड़ा भी काफ़ी अच्छे चॉइस हो जाएंगी। तो आपके पास चॉइस 2-3 हैं जिनके साथ आप जाना चाहते हो जा सकते हैं, जैसे कि कटी मैक है, स्टीफन डफाड़ा है, कॉर्नी हेल है, ये भी आपको खेलते नज़र आ जाएंगी। तो आप कॉर्नी हेल के साथ जा सकते हैं, कॉर्नी हेल भी काफ़ी अच्छी प्लेयर है। तो असडे और निकोलम फातलुम, देखिए यहाँ से निकोले फातलुम भी आपको खेलते नज़र आ जाएंगी। तो आप बिल्कुल जाना चाहें तो जा सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ से आपको हेली मैथ्यूज़ खेलते नज़र आ जाएंगी। तो मैंने हेली मैथ्यूज़ को पिक कर लिया है। अगर आप हेली मैथ्यूज़ के साथ नहीं जाना चाहते तो सासा मोलानी है, आप इनके साथ जा सकते हैं। सासा मोलानी भी काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर है। और आप यहाँ पे देखेंगे 83% लोगों ने सासा मोलानी को पिक किया और हेली मैथ्यूज को काफ़ी कम लोगों ने पिक किया होगा, क्योंकि इनका कंफर्म न्यूज़ नहीं है किसी के पास। लेकिन मेरे हिसाब से ये आपको खेलते हुए नज़र आ जाएंगी, तो आप बिल्कुल पिक करके चल सकते हैं। मैंने रिस्क लिया और मैंने इस टीम से मैं भी खेलूंगा, तो आप थोड़ा सा अगर चाहो तो बिल्कुल 1-2 चेंजेस करके चले जाना। अगर आपको लगेगा कि नहीं रिस्क लें तो आप हेड टू हेड और स्मॉल लीग में मत ट्राई करना। और यहीं से यहाँ इन फ्रैक्लेडी को अपनी टीम में पिक किया और अनाबेल सदरलैंड को अपनी टीम में पिक किया हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्रेडिट की इशू आ रही थी और क्रेडिट इशू के कारण मुझे सदरलैंड को अपनी टीम में पिक करना पड़ा। और वहीं बॉलिंग सेक्शन में आपके पास जो ऑप्शन है, यहाँ पे एलेक्स हैटली है, काफ़ी अच्छे पिक हो जाएंगे। और क्रिस्टियन बेमास काफ़ी अच्छे पिक हो जाएंगे, क्रिस्टियन बेमास। लेकिन मुझे यहाँ पे क्रेडिट के इशू के कारण मैं यहाँ पे पिक नहीं, यहाँ से मैंने पिक किया है बोराको हेपबर्न को, हॉली फ्रेलिंग को और निकोला हैंकॉक को। तो ये हमारी टीम में रहने वाली ये बॉलर। अगर आप जाना चाहते हो यहाँ से क्रिस्टियन बेमास नहीं है, एलेक्स हैटली है और यहाँ पे बर्ने पाइके हैं और यहाँ पे रिहान ओडोनिल, ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे आपकी टीम के लिए। तो आप देख लेते हैं हमारी कैप्टन वाइस कैप्टन की क्या चॉइस रहने है। देखिए यहाँ पे मैंने बहुत सारा रिस्क लिया इस मुकाबले में। तो हेली मैथ्यूज को मैंने कैप्टन बना दिया और वाइस कैप्टन बना दिया है स्मृति मंदाना को, जिनके खेलने के चांसेस हैं, पर हो सकता है ना भी खेले, लेकिन काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि खेल जाएंगे। तो यहाँ पर रिस्क लेके मैंने बना दिया। अगर खेल गई तो काफ़ी अच्छी टीम आपकी प्रदर्शन कर जाएगी। तो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, नहीं लेना चाहें नहीं ले सकते मेरे हिसाब से। लेकिन 99% चांस है कि दोनों आपको खेलते हुए नज़र आ जाएंगी। न्यूज़ तो ऐसे ही आई है कि खेलते हुए नज़र आ जाएंगी। अगर कोई चेंजेस होता है तो मैं बता दूंगा अपने चैनल पे, टेलीग्राम चैनल पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं विकेट कीपिंग से हमने लिया लेजरली, स्मृति मंदना है, बैट्समैन में हैदर नाइट है, मैगेंडो डिप्रिज है, एंजेलिस रिक्स है और यहाँ से है हेली मैथ्यूज है, एरन फ्रैंकली है, अनाबेल सदरलैंड है, निकोला हैंकॉक है, ब्रेको हेपर्न है और हॉली फ्रेलिंग है। तो ये हमारी टीम रहने वाली है इस मुकाबले के लिए। अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जाना चाहें, रिस्क ना लेना चाहें, तो यहाँ से कैप्टन के लिए काफ़ी अच्छे पिक हो जाएंगे। हेजल लेजर लीग देखिए, क्योंकि 89% लोगों ने लिया और अब पिछले मुकाबले में इनका प्रदर्शन आप यहाँ से देखिए। तो आप यहाँ से कैप्टन इनके साथ चले जाइएगा और वाइस कैप्टन अगर आप सेफ जाना चाहे तो यहाँ से चले जाइएगा एरन फ्रैंकली के साथ या फिर हैदर नाइट के साथ। अगर आप रिस्क लेना चाहे तो जाइएगा, नहीं तो आप यहाँ से सबसे सेफ ऑप्शन ये दोनों आपके पास देखिए, ये कॉम्बिनेशन के साथ आप जा सकते हैं जो सेफ ऑप्शन है। अब आप देख लीजिए आपको क्या करना है, किन के साथ जाना है, किन के साथ नहीं जाना है। तो ये हमारी टीम रहने वाली है इस मुकाबले के लिए। आप बिल्कुल 1-2 चेंजेस करके जाइएगा तो काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो जाएगा। पूरी की पूरी टीम कॉपी मत कीजिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने भाई पे इसी तरह प्यार बनाए रखना। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।